जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि सर्दियों का मौसम है, जिससे कि गले में खराश और खांसी की समस्याएं देखने को मिल जाती हैं। तो इस कंडीशन में क्या करें जो कि आपको कोई साइड इफेक्ट ना हो? तो ऐसे कंडीशन में एक सिरप आता है झंडू का कफ सिरप, जिसके अंदर 16 ऐसे इंग्रेडिएंट होते हैं जो कि आयुर्वेदिक होते हैं, बिना किसी साइड इफेक्ट्स के साथ आपकी खांसी को ख़त्म करने का काम करते हैं। और ये सिरप की कंसिस्टेंसी जो थोड़ी सी विस्कस होती है, यानी कि मोटा सिरप होता है। इसको ये एक एक डोज का पाउच आता है। इसको आप एक टाइम में एक पाउच ले सकते हैं, जिससे कि आप देखेंगे कि खांसी और गले की खराश में आपको आराम मिल जाता है।